साहिब जियो, सुरा सो पहचानिया, जो लड़ै दीन के हेत, प्रजा प्रजा कट मरै कबहू ना छाड़ै खेत, बेशुमार अथाह अगणित अतुलै ज्यों बुलावहो त्यों नानक दास बोलै। सतगुरु जी ज्यों बुलावहो त्यों नानक दास बोलै। साहिबां दी पावन पवित्र हजूरी अंदर नतमस्तक हो रहे सतसंगी जनों कुछ कहन सुनन तो पहला सर्वांसदामी पिता अमृत के दाते शमशीर ए बहादुर पुत्रां दे दानी आपे गुर चेला, धन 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 साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज तिन्हां वल्लों बख्शिश कीती गुरफतेह प्रवान करदिआं आपो अपने सीस झुकाओ। धन साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दे अगे बा अदब आखो जी, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। अज आपां गुरु कृपा सदका धन साहिब श्री गुरु हर राय जी महाराज तिन्हां दे पावन प्रकाश दिहाड़े श्रोमणी भगत भगत रविदास साहब जी तिन्हां दे पावन प्रकाश दिहाड़े अते विशेष करके अमर शहीद धन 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 बाबा मत्ती साहिब जी तिन्हां दी सलाना प्यारी याद नूं मुख रख के अते 4 फरवरी सन 1986 नकोदर दी धरती ते जो 4 नौजवान शहीद होए उन्हां दी याद विच एकत्र होए हाँ। सतगुरु जी कृपा करन दास नूं बोलण दा अते आप जी नूं सुनण दा बल बख्शन। एक दो जरूरी बेनतियां दास पहलां करेगा कि जे मेरी आवाज़ गुरु के लंगरां च जांदी होवे ਉਹ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਪਾਣੀ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਛਕ ਲਿਆ ਹੈ ਆਓ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਤਮਾ ਦਾ ਭੋਜਨ ਛਕੀਏ ਜਿਸ ਬਾਬਤ ਆਪਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਸਜੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਟਿਕਾ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪ ਜੀ ਟਿਕਾ ਬਖਸ਼ੋਗੇ हो सके आपू अपने फोन कुछ समय लिए बंद कर लियो चलनी कथा विच किसी की बैल ना बजे ये दास की बेनती है। निक्के बच्चियां नू अपने कोल बिठा के रखना है ता जो किसी तरह की भी आवाज़ ना आवे। एक बार सारी संगत असीस रूप विच आखो जी सतनाम श्री वाहिगुरु। सतपुरशां दी याद आपां क्यों मनाउंदे आं इहदा कारण की है? इहदा कारण इको इक है जो करनी करके गए आ जीवन जीविया उहनां ने ते साडे वास्ते पूरने पाए ने उहनां दे जीवन विच असीं अपना जीवन वेखणा है। वो कित्थे सी
ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਆਏ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਨਗਰ ਵਿੱਚੋਂ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚੋਂ ਬਿਜਲੀ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਰਨੇਟਰ ਜਾਂ ਇਨਵੈਟਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈਟ ਜਗਦੀ ਸੀ, ਚਾਨਣ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਚਾਨਣ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਹਨੇਰਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਚਾਨਣ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਹਨੇਰਾ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ, ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਿੱਟੀ ਧੂੜ ਘੱਟਾ ਹਰ ਵਕਤ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਜਦੋਂ ਸੂਰਜ ਦੀ ਰੌਸ਼ਨੀ ਖਿੜਕੀ ਰਾਹੀਂ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਲੱਗ ਜਾਏ। ਖਿੜਕੀ ਖੋਲ੍ਹ ਲਓ, ਰੋਸ਼ਨਦਾਨ ਖੋਲ੍ਹ ਲਓ, ਜਿਉਂ ਹੀ ਉਹਦਾ ਚਾਨਣ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਊਗਾ ਨਾ, ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਕਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਸਣਗੇ। ਹੈ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਉੱਥੇ ਨੇ ਉਹ, ਪਰ ਦਿਸਦੇ ਨਹੀਂ। ਦਿਸਣਗੇ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਰੌਸ਼ਨੀ ਅੰਦਰ ਆਏਗੀ। ਬਸ ਆਹੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਜੁੜੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਧਰਮ ਲਈ, ਸੱਚ ਲਈ, ਕੌਮ ਲਈ ਆਪਣਾ ਸੀਸ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਨੀਂਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆਪਣੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਆਪਾਂ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਆਪਾਂ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੀਸ ਦੇ ਤੇ ਆਪਣੇ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਵੇਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ। ਫਿਰ ਵੇਖ ਕੇ ਰੁਕਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਤੁਰਨਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ। ਅਰਦਾਸ ਕਰੀ ਦੀ ਹੈ, ਸਾ ਮਤ ਦੇਹੋ ਦਿਆਲ ਪ੍ਰਭ ਜਿਤ ਤੁਮੈ ਅਰਾਧਾ। ਐ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਜੀ, ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਵੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰ। ਉਦਮ ਮਤ ਪ੍ਰਭ ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ, ਜਿਉਂ ਪ੍ਰੇਰੇ ਤਿਉਂ ਕਰਨਾ। ਮਨ ਮੈਂ ਚਿਤਵੋ ਚਿਤਵਨੀ, ਉਦਮ ਕਰੋ ਉਠਨੀਤ। ਹਰ ਕੀਰਤਨ ਕਾ ਆਹਰੋ, ਹਰ ਦੇਹੋ ਨਾਨਕ ਕੇ। ਇਹ ਅਰਦਾਸਾਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਰੁਤਬੇ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ। ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਜੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਭਗਤ ਸਾਹਿਬਾਨ ਜੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਅਮਰ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ। ਇਹ ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਰੁਤਬੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੋਗੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਵਤਾ ਸ਼ਬਦ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਵਰਤੇ ਹੈ, ਬਲਿਹਾਰੀ ਗੁਰ ਆਪਣੇ ਦਿਓ ਹਾੜੀ ਸਦਵਾਰ, ਜਿਨ ਮਾਨਸ ਤੇ। ਕਿਹੜੇ ਦੇਵਤੇ ਨੇ ਇਹ? 33 ਕਰੋੜ ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਦਾ ਜੀਵਨ ਦਿਵਿਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਦੀਵਾ ਬਲਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਚਿਣਗ ਲੱਗ ਗਈ ਸੱਚ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਪਿਆਰ ਦੀ, ਨਾਮ ਦੀ, ਇੱਕ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਮਈ ਜੀਵਨ, ਇੱਕ ਜਲਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀਵਨ, ਇੱਕ ਚਾਨਣਮਈ ਜੀਵਨ ਗੁਰੂ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਖੁਦ ਦੀਵੈ। ਬਲਿਓ ਚਿਰਾਗ ਅੰਧਿਆਰ ਮੈਂ, ਸਭ ਕੱਲ ਉਦਰੀ ਇੱਕ ਨਾਮ ਧਰਮ, ਪ੍ਰਗਟ ਸਗਲ ਹਰ ਭਵਨ ਮੈਂ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਭਗਤ ਸ਼ਬਦ ਵੀ ਵਰਤਦੇ ਨੇ, ਭਗਤਾਂ ਕੀ ਚਾਲ ਨਿਰਾਲੀ, ਚਾਲਾ ਨਿਰਾਲੀ, ਭਗਤਾਹ ਕੇਰੀ ਬੇਖਮ ਮਾਰਗ ਚੱਲਣਾ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰਸਿੱਖ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਦੇ ਨੇ, ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਕਾ ਜੋ ਸਿੱਖ ਅਖਾਏ, ਸੋ ਭਲਕੇ ਉੱਠ ਹਰ ਉਦਮ ਕਰੇ, ਭਲਕੇ ਪ੍ਰਭਾਤੀ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਰ ਢਾਵੈ। ਪੰਜਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਸੰਤ ਸ਼ਬਦ, ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਸ਼ਬਦ ਅਤੇ ਅਪਰਸ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤੇ ਹੈ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ 'ਚ। ਮਨ ਸਾਚਾ ਮੁਖ ਸਾਚਾ ਸੋਏ, ਅਵਰ ਨਾ ਪੇਖੈ ਏਕ ਸਬਿਨ ਕੋਏ, ਨਾਨਕੇ ਲੱਛਣ। ਫਿਰ ਜਨ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤੇ ਹੈ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਖਾਲਸਾ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤੇ ਹੈ ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ। ਖਾਲਸਾ ਮੇਰੋ ਰੂਪ ਹੈ ਖਾਸ, ਖਾਲਸੇ ਮੈਂ ਹੂੰ ਕਰੂੰ ਨਿਵਾਸ। ਖਾਲਸਾ ਹੁਣ ਸ਼ੁੱਧ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਰਲਾਵਟ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅਤੇ ਉਹੇ ਜਿਹਾ ਮੇਰਾ ਖਾਲਸਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਪੈਸੇ ਦਾ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਕਿਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹਦਾ ਜੀਵਨ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਆਪਣਾ ਕਿਰਦਾਰ ਬਚਾ ਲਿਆ, ਉਹਨੇ ਸਭ ਕੁਝ ਬਚਾ ਲਿਆ। ਜਿਹਨੇ ਕਿਰਦਾਰ ਗਵਾ ਲਿਆ, ਉਹਨੇ ਸਭ ਕੁਝ ਗਵਾ ਲਿਆ। ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਤੀਤ
आप ही होवै, बहुर उसका विश्वास ना होवै। सच तो उपर सच्चा सुचा किरदार है। गुरु नानक महाराज ने पूछा सी पातशाह जी सच सब तो उपर है, कहिंदे बिल्कुल वह तो उपर, कहिंदे जी ने सच मन लिया, सच कमा लिया जी ने, जिहड़ा सच ते तुर पिया जी दे अंदर सच ते बाहर सच, अंदरों बाहरों एक हो गया, सचो और है सब को उपर सच आचार। तो जिमें दुनियावी रुतबे ने ना इन्हां लई असीं किन्नी घालणा करदे हां, किन्नी मेहनत करदे हां, असीं रातां झाकदे हां, घर दे विच कोई जरूरी काम भी होवे असीं उहनूं छड्ड दिंदे हां। ईवन इत्थों तक जे किसी बच्चे का विआह शादी आ जाए ना, वह कहिंदे नहीं मेरा एग्जाम है, मैं फलानी पदवी नूं प्राप्त करना, जे मेरा एग्जाम मिस हो गया तो गल दो साल ते पै जानी है तो मैं पेपर देना है। इन्हें दुनियावी रुतबे पर धर्म की दुनिया के रुतबे किवें मिलते हैं, इधर भी कमाई है। जिवें गुरु नानक महाराज जी का वचन है, जिनी नाम बोलिया करो नाल, जिनी नाम गए काल, घालना यह कमाई है। धर्म हथ ते हथ रखण का नाम नहीं आ। कई बार साढ़े मन में वहम हुंदा है कि हुण जी असीं पंज प्यारियां तों अमृत की दात लै ली है ते पंज ककार सानूं मिल गए ने ते कहानी खत्म, नहीं कहानी तो शुरू हुई है ना, हजे तो जीवन शुरू होना है। ये तो दाखल है गुरु नानक दे घर विच, प्रथम रहत जह जान खंडे की पहुल छके, ये है इस घर विच दाखला। तो जिहड़ा बच्चा दाखला लैंदा डिग्रियां उहनूं मिलदियां हुंदियां ने, जिहड़ी उह डिग्री मिलदी है सर्टिफिकेट मिलदा है, फिर मोर उहदी लगदी हुंदी है, सिग्नेचर उहदी हुंदे हुंदे ने, ते जाली डिग्रियां वाले कई वारी फस भी जांदे ने, फस जाते हैं। तो हरेक पदवी रुतबे पिछे कोई घालना है, इस तरह धर्म की दुनिया की भी एक घालना है। ये किमें घालनी है? फिर महाराज ने बाणी च बड़े प्रमाण दते, मेहंदी का उदाहरण दिता महाराज ने बाणी च, फिर एक चटाई की उदाहरण दिती बाणी च, फिर एक रुख की उदाहरण दिती बाणी च, फिर एक अहरन की कूडे की उदाहरण दिती बाणी च। घालना है ना, हस्ती सिर ज्यो अंकुश है, अहरन ज्यों सिर दे, मन तन दोए चीजा ने, आगै राख कै उबी, उबी कहते ने सुचेत होके, ऐन सुचेत रहना भी कोई माड़ा ख्याल बना आ जाए, मेरे तो कोई माड़ा शब्द बोलिया ना जाए, मेरे तो माड़ा वेख्या ना जाए। ये कालम है धर्म की दुनिया की। उबी सेव करे इं गुरमुख, आप निवारी है सब राज सृष्ट का ले, सारी सृष्टि का वो राजा बन जाता है, जिसनों बख्शे सिवत सलाह नानक पातशाही, सारी सृष्टि का राजा बन गया। तो एक जेडे दुनिया के राजे ने उन्होंने की कहा वाणी च, उन्होंने को भी तो रुतबे ने ना, और पदवियां उन्होंने को भी ने, उन्होंने प्रति की कहा? कहिंदे को हर समान नहीं राजा, ये भूपत सब दिवस चार के झूठे करत दिवाजा। पर जेडे धर्म की दुनिया के रुतबे ने, हुण बाबा मत्ती साहब कदों होए ने ते अज तक यादा मना रहे आप, जिथे जिथे भी संगत बैठी है वह इलाके की हर साल उन्हां दी याद विच जुड़दे ने, ये भी तो रुतबे ने ना। नाम रहो साधु रहो, रहो गुर कहो नानक इह जगत मैं किन जपियो गुरमंत। फिर पातशाह जी उदाहरण दिंदे ने बाबा फरीद साहब जी दी रसना तो, की कहिंदे? कहिंदे जे रब दे घर च प्रवान होना तां दब बन जा, फरीदा थीओ पवाई दब, जे साई लोड़ है सब सारियां थावां ते, जे रब नू खुदा नू अल्लाह नू वेखना तां फिर दब बन। एक छिजै एक उहनू कटदा है दब नू, पाणियां दे किनारियां ते हुंदी जी, नहरां दे कंढियां ते, चोयां दे कंढियां ते दब होनी, पर पहला रूप किहो जिहा हुंदा उहदा? उहदा पहला रूप है तलवारां वर्गा तिखा, जिहड़े मर्जी पासे तों पकड़ लो उहने तुहाडे हथ नू जख्मी कर देना। बंदे डरते ने, कहिंदे इत्थे डुब है वी बच के जायो, पर एक उहनू आ के कटदा, फिर दूजा की करदा? उह कहिंदा कट्टण नाल गल नहीं बणनी, इहनू पाणी च सुट्टो, पाणी च सुट्ट के फिर उहदे उपर चंगी तरह
गुरु के सवारे उन्हों मसलिया जाता सी, एक छिजै बया लताड़ी है तां साई दै दर वाड़ी है। फिर वह जी चटाई है कहिंदे फिर वह मसीत विच जाके बिछदी है, एवें नहीं उन्होंने जगह मिली, वह भी एक घालना चुआई है, वह भी एक घालना चुआई है। फिर एक होर श्लोक है बाबा फरीद साहब जी का, फरीदा की कहते, जे तू रुख बन जे ना दरखत बन जे तो की होएगा, फरीदा अल्लाह दे कर बंदगी दिल दे लाए परांद दरवे सानू लोड़ी है रुखा दी जीरांद, रुखा वर्गा जिगरा रब दे प्यारे दा हुंदा जी, क्यों गर्मी सर्दी धुप मीह कनी गड़े मारी सारा कुछ दरखत झलदा है, पर जो कुछ उहदे कोल हुंदा है आप नहीं वरतदा, आप नहीं वरतदा, ना अपने फुल वरतदा, ना अपने फल वरतदा, ना अपनियां टाणियां वरतदा, ना अपने टाणे वरतदा, ना अपना तड़ा वरतदा, ना अपनी जड़ वरतदा, सारा कुछ दूजे उपर दी कुर्बान कर दिंदा। दरवेशां नूं लोड़ी है रुखां दी जीरांद, जिहड़े रब दे प्यारे हुंदे ने ना वो अपने लई नहीं आउंदे संसार च, वो संसार लई आउंदे ने। जन्म मरन दोहों मैं नाहीं, जन पारू उपकारी आए जीव दान दे भगती लाएन हरस्यों लैन मिलाए, परोपकारी आए जन परोपकारी आए, परोपकारी आए जन परोपकारी आए, परोपकारी परोपकारी आए जन परोपकारी आए, परोपकारी आए जन परोपकारी आए, जन्म मरण दोहो मैं नाही, जन्म मरण दोहो मैं नाही, हांजी जन्म मरण दोहो मैं नाही, जन्म मरण दोहो मैं नाही, हाँ जी जी दान दे भगते लायन जी दान दे भगते लायन, वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु, जप जी वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु, जी वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु, जीव दान दे भगते लायन जीव दान दे भगते लायन, हर स्यो लैन मिलाए हर स्यो लैन मिलाए, ज
जपो जी हर स्यो लैन मिलाए, हर स्यो लैन मिलाए, पर उपकारी आए, जन पर उपकारी आए, पर उपकारी आए, जन पर उपकारी आए, पर उपकारी और धर्म की कालना केड़ी है। फिर सुखमनी साहब आ जाओ, प्रभ की आ गया आत्म हितावै, जीवन मुक्त सो कहावै, तैसा हरख तैसा उस सोग, सदा आनंद तै नहीं वियोग, तैसा स्वर्ण तैसी उस माटी, तैसा अमृत तैसी बिख खाटी, तैसा मान तैसा अभिमान, तैसा रंग तैसा राजा, जो वरताए साई जुगत, नानक ओह पुरख कही है। ये घालना है, वो घालना करके की करना है, सिखी बहुत उची है। जो बाणी दे अर्थ पढ़ी दिया ना, एक बारी अंदरों हिलद है भी आप समझी बैठे हैं, तो बादशाह की कहते हैं। कबीर साहब जी का 65 नंबर श्लोक है, उहदे विच कहिंदे ने कबीर मेहंदी कर घालिया आप पीसाए पीसाए। मेहंदी पहला तोड़ी जाती है, पानी च रखी जाती है, फिर चंगी तरह उन्हों कसाया जाता है, मुड़ मुड़ के कसाया जाता है, बार बार कसाया जाता है। क्यों? जिन्ना कसावे रंग ज्यादा उगड़ता है। कबीर मेहंदी कर घालिया आप पीसाए पीसाए, कहने जदों वो तैयार हो गई, काफ़ी देर अनेक बारी उन्हों कसाया गया, एक बर्तन च पा लिया मेहंदी नूं, ते बर्तन च पा के उन्हें एक खूंजे च रखता मेहंदी। कहिंदे उन्हें कदे इतराज नहीं किया भी मैं इन्नी घालना चो गुजर के आई हाँ, तो मेरा मुल पाओ, हूँ मैनू क्या खूंजे च रखता बर्तन बिच पा के। मेहंदी नहीं बोलती, मेहंदी नहीं कहती, तो असीं की करते हैं, मैं भी तुहाडे विच ही हाँ। एक दिन चंगी तरह नितनेम हो जाए ना, बादशाह कहते महाराज दसो अज की दोगे, सन अज की दोगे, इतने घालना भी करनी है पर दावा नहीं करना। इतों तक वचन है बाणी का, सतगुर आगै सीस भेट दियो, अगे शर्त है जरूरी नहीं गुरु प्रवान कर दे, जे जे सतगुर साचे भावै, और जिनी देर तक तू भौंदा नहीं गल नहीं बननी। तीर्थ नावा जे तिस भावा, बिन भाणे के नहाए करी, जिनी देर भौना नहीं गल नहीं बननी। जरूरी नहीं घालना करके भा जे, जे तू दावा करी मैं ते जे इन्नी घालना कर ली, नहीं नहीं ये गल निबड़नी उहदी मेहर ते बख्शिश ते। तू जदों भी मंग उहदी बख्शिश मंग, उहदी किरपा मंग, उहदी दृष्टि मंग। कहते तैसह बात ना पुछी है, तैसह बात ना पुछी है, कबहू ना लाई पाए। मालक ने मेहंदी की मुड़ के बात ही नहीं पुछी, भांडे च पा के रख दी, कदे भी पैरा नाल नहीं लाई, पर घालना बहुत है उहदी। कहते तेरे नाल भी हो सकता है, तू जिन्नी मर्जी घालना करे ते परमात्मा कदे भी तेनू अपने चरणा नाल ना लावे। इसलिए घालना भी करनी है पर जताउणा नहीं, दावा नहीं करना। इको गल कहनी है, पातशाह तेरा कीता जातो नहीं, मैनो योग की तोई, मैं निर्गुण यारे को गुण नहीं आपे तरस। जेड़ा हुण इत्थों लंघ जांदा है, ध्यान दिओ, तीन तरह का जीवन है संसार च। एक ओ लोग ने जिहड़े सुधर मुर्ग वर्गे हुंदे ने, खंभ उहनां कोल भी है, पंख सुधर मुर्ग दे भी हुंदे ने, वो उड़ान नहीं भर सकता, मिट्टी ती जमदा है, मिट्टी ती घूमदा है, मिट्टी ती रहिंदा है, ते मिट्टी विच ही मर जांदा है। दूजी उड़ान है एक मुर्गी दी, जिहड़ी मुर्गी है ना उहदी भद्दी उड़ान है,
थोड़ा जा उड़दी है फिर बनेरे ते बह जाती है, फिर उड़दी है फिर बनेरे ते बह जाती है, ते तीसरी उडारी है बाज दी। एक बारी उड़ गया ना लंघ गया आकाश ते बस यकदम बहुत उच्चा चला जाता है। इस तरह संसार दे विच तीन तरह के लोग ने, एक वह ने जिहड़ा धरातल का जीवन जिउंदे ने, धरातल का जिन्हों भगत रविदास साहब जी कह रहे हैं, अज उन्हों का भी दिहाड़ा है, कूप भरियो जैसे दादरा, कूप खूह दादरा डड्डू, जिमें एक खूह के विच डड्डू सी उन्हों बाहरले दरिया के नदी के डड्डू ने आके कहा कहना बाहर आ जा एक जिंदगी इधर भी कहना मैं नहीं मंगता, बस साड़ी जिंदगी तो आही है खूह वाली, चार फुट अगे नूं टपूसी मार ली, चार फुट पिछे नूं, फिर खब्बे नूं सज्जे नूं, सारी जिंदगी उठी कढ दिंदा है खूह दा डड्डू। वह लख कोई उन्हों आके समझा भी बाहर समुंदर इधर आ जा, नदी च आ जा, सरोवर च आ जा, नहर कहना मैं नहीं मंगता, मेरी तो दुनी यह आ, ये हालात साड़ी है, कूप भरियो जैसे दादरा, कछ देस विदेश ना बूझ ऐसे मेरा मन बिखिया बिमोहिया, कछ आरा पार ना सूझ। फिर कहिंदे सगल भवन के नायका एक छिण, एक छिण दर्श दिखाए जी। ये कौन है जिहड़ा खूह चों बाहर आ गया, ये अरदास उहदी है, खूह वाले की अरदास नहीं, जिन्हों पता लग गया भी मेरा जीवन तो खूह वर्ग है, सारी उम्र इत्थी कढ़ती, कदे भी मैं उपर नहीं उठिया। एक वह भी जीवन है जिन्हां नूं अरदास विच याद करांगे आपां, जिन्हां सिंघा सिंघणियां ने धर्म हेत सीस दत्ते, बंद बंद कटवाए, खोपरियां चरखड़ियां ते चढ़े, गुरद्वारियां दी सेवा संभाल लई कुरबानियां कीतियां, धर्म नहीं हारिया, सिखी केसां सवासां नाल निभाई, तिन्हां दी कमाई दा कमाई घालना मेहनत मुशक्कत उन्हां दी भी है ना, तिन्हां दी कमाई दा ध्यान धर के बोलो जी वाहिगुरू। एक दूजे ने मुर्गी वर्गे चार क दिन उड़ान भरदे ने, खंडे बाटे की पहुड़ लई एक महीना किया नितनेम, अमृत वेले उठे संध्या समा संभालिया, महीने तो बाद फिर चाओ हौली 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 लथदा गया, कृपान कीली ते कंघा भी नहीं लभदा, ना कृपान मिलती है मुड़ के, ना कंघा मिलता है, तो कशहरा भी नहीं मिलता, ककार पूरे नहीं होंगे। ये कौन ने, ये मुर्गी वाला जीवन है, चार क दिन उड़ान भरी सी मुड़ के फिर जाके बनेरी ते बह गया। एक तीजे ने उन्हें बाज वर्गे, उन्हें बाज वर्गे उन्हां दी उड़ान बहुत उची है, बहुत उच्चा जीवन उन्हां दा, वो अपने जीवन नूं इन्ना उच्च चुक लैंदे ने कि उन्हां विच ते परमात्मा विच कोई फर्क नहीं रहिंदा। जिन्हां ना विसरै नाम से कनेहिया, भेद ना जाणो मूल साईं जिहिया। पर ये जीवन चुकिया किवें जांदा है, ध्यान दिओ थोड़ा जिहा, बंदा घालना बहुत करदा है, घालना थाई नहीं पैंदी, इहदे कुछ कारण ने, इहदा कारण भी ये भी हो सकदा कि साडे विच विश्वास ना होवे, साडे विच शरदा ना होवे, कि साडे विच प्रेम ना होवे। कलगी तर दे दो सवैये कह के मैं विचार अगे तोरां, आपां रोज़ ही नितनेम की बाणी च पढ़दे हां, सरावक सुध समूह सधान के देख फिरियो घर, सूर सरदारदन सुध सुधातक संत समूह अनेक, सारे ही देश को देख रहे हो मत को ना देखी अंत, श्री भगवान की पाए किरपा हो ते एक रत्ती बिन। भगवान की भी गल है ते पाए की भी अर्थ है, भावना भावना शरदा प्रेम की भी गल है, तेरे विच प्रेम भी होवे, तेरे विच दृढ़ अकीदा भी होवे, विश्वास भी होवे, बेविश्वासी ना होवे। फिर अगे जाके की कहिंदे ने, नौवें सवैये नूं पढ़ो, उहदे विच महाराज जी कहिंदे कहा भयो जो दो लोचन मूंड कै बैठ रहे हो, बग ध्यान लगायो नहात फिरयो लिए सात समुंदरन लोक गयो, वास कियो वखियान सो बैठ कै ऐसे सी ऐसो वैस बतायो, साच कहो सुन ले हो सबै जिन प्रेम कियो, दिन हे प्रभ तेरी कालना उदों पूरी होनी है जदों तू प्रेम विच आ गया। क्यों? क्योंकि रब दे घर दे विच
जिहड़ी बोली है ना वो प्रेम की प्रवान है। साचा साहिब साच नाए भाखिया भाओ अपार, उन्होंने जिहड़ी भुख लगती है वह भी प्रेम की है। गोविंद भाओ भगत का भुखा, पहरावे की गल है वह भी प्रेम द है। प्रेम पटोला तहसह दत्ता ढक्कन कू पत, वह बंदगी प्रवान है जिदे विच प्रेम है। प्रेम भगत प्रभ लागी सो पाए जिस बड़भागी। और ये रास्ता भी प्रेम का है, जेडे तुर पे कहते रत्ते से ही जे मुख ना मुड़न, जिनी सजाता साई झड़ झड़ पबदे कच्चे बिरही जिन्ना कारण आही। और जदों तू रब दे घर विच आउणा पातशाह कहिंदे प्रेम का ही रस्ता है। जब तो प्रेम सिर धर तली गली मेरी आओ, इत मारग पैर धरीजै सिर दीजै। तीन चीज़ां दे विच कहतियां, कहिंदे प्रेम का रस्ता है जे तुर के आएगा परवान चढ़ेगा, तो जिहड़ी इत्थे खेड है वह जितन वाली नहीं हारन वाली है। इत्थे जितन लई नहीं आउणा, इत्थे हारन लई आउणा। कि जिहड़ा इत्थे आके हार जाए गुरु नानक दे घर विच आके मिट जाए ना, उहदे अगे हार जाए फिर गुरु के सवारियो उहदा जीवन जग जीत वाला बन जाता है। फिर जदों दुनिया ते जांदा ना जय जावंती राग वजदा। कत्तीवां राग कहिंदा जी जय जावंती। इह कदों वजदा है जदों कोई जीवन की बाजी जित के संसार तो तुरदा है। अज जिन्हां दी याद विच आपां बैठे हाँ, एक बार सारी संगत आखो सतनाम श्री सतनाम श्री सतनाम श्री। जिहड़ा बाबर सी ना ये 1526 तो लैके 1530 तक चार हमले करता है। इहदी तीजी जिहड़ी लड़ाई सी ये पानीपत की लड़ाई सी। और ये वो समा सी सात संगत जी एक जीप है HNU, हाँ जी थोड़ी है भाई साहब अपनी, हाँ जी जिसका जोड़ा नंबर है वो 1316। जिदी भी होने रास्ते चो थोड़ा जहा मूव करने की कृपालता करो जी। सो सारी संगत आखो सतनाम श्री सतनाम श्री। जो इन्हें पानीपत की लड़ाई लड़ी सी ना बाबर ने, उत्थे हिंदुस्तान की पत्त इन्हें पानी पानी की सी। हिंदुस्तान की पत्त पानी पानी कर गया सी। ते इहदे मूहरे खड़न वाले योधे वो विरले सी, विरले। जदों तुसी मराठियां दा इतिहास पढ़ोगे, राजपूतों का इतिहास पढ़ोगे, थोड़ा जिहा सुचेत होकर सुनियो जिन्ना कि मैं इहनूं पढ़िया, हरेक कौम विच सारे बंदे चंगे नहीं हुंदे ते सारे बंदे माड़े नहीं हुंदे। ये गल बिल्कुल पत्थर ते लकीर है, सारिया कौमों में ऐसा होंदा। पर निरपक्षता दे नाल किसी भी कौम के इतिहास में वाचना बड़ा जरूरी है। मुहम्मद गौरी 12वीं सदी च होया है, मुहम्मद गौरी वह तो भी दुनिया ना डरती बहुत सी। उहदे बराबर जिहड़ा राजा सी हिंदू राजा वह पृथ्वी राज चौहान सी, अखीरला हिंदू राजा होया है 12वीं सदी च। तां पृथ्वी राज चौहान जदों हार गया, दो घटनावां ने दीआं, एक मरासी आया जी को पृथ्वी राज चौहान को आके उन्हें सोहले गाए, क्योंकि राजे महाराजा के को मरासी लोग जाते होंगे सी। उन्हें जाके सोहले गाए, वो कहना भी अज तेनों मैं की दवा, अज तो मेरे पल्ले कुछ है नहीं। तो उन्हें अपनी दस्तार दत्ती, उन्होंने कहना ला दस्तार लै जा, पर एक शर्त है। कहना जी केड़ी? कहना भी गौरी के दरबार च ना जाए, जे जाएगा तो आ जी मेरी पग है ना ये तेरे सिर ते ना हो गया। जिहड़ी दस्तार सी उहने हत्थ च फड़ ली ते जाके नंगे सिर अपना सीस झुकाता। वह पुछदा कहना भी ये की? कहना सिर मेरा सी, दस्तार पृथ्वी राज चौहान की सी। गल अणख दी है ना, अणख स्वैमान। कहना सिर मेरा सी मैं झुकाता, पर दस्तार है जिहड़ी ये पृथ्वी राज चौहान की। पहला मैनू एक भुलेखा सी भी कितने अकबर वेले होया, पर मैं गूगल से सर्च किया इस चीज़ को, वो मुहम्मद गौरी वेले होया है पृथ्वी राज चौहान 12वीं सदी में। तो फिर की होया, उन्हें पकड़ लिया, यदि अखा कट दी पृथ्वी राज चौहान दी।
ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਗੌਰੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਤੂੰ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣ ਕੇ ਤੀਰ ਚਲਾ ਦਿੰਦਾ, ਤੂੰ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਯੋਧਾ। ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਰਾਜ ਚੌਹਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦਾ ਲੈ ਚਲਾ ਫਿਰ। ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਐਂ ਕਰ, ਸ਼ਬਦ ਪੈਦਾ ਕਰ। ਉਹਨੇ ਜੀ ਪਿੱਤਲ ਦੇ ਭਾਂਡੇ 'ਤੇ ਖੜਾਕ ਕੀਤਾ, ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਰਾਜ ਚੌਹਾਨ ਦੇ ਹਿੱਕ 'ਚ ਤੀਰ ਮਾਰਿਆ ਸੀ ਮੁਹੰਮਦ ਗੌਰੀ ਦੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਅੱਖਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਉਹਦੀਆਂ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਯੋਧਾ ਹੋਇਆ ਇਹ, ਕਿ ਅੱਖਾਂ ਨਿਕਲੀਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਮੁਹੰਮਦ ਗੌਰੀ ਦੀ ਹਿੱਕ 'ਚ ਤੀਰ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਤਾ ਸੀ। ਇਹ ਵੀ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ 'ਚ। ਤਾਂ ਇਹ ਜਦੋਂ ਬਾਬਰ ਦਾ ਹਮਲਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਅਤੇ ਇੱਧਰ ਵਿਧੀ ਕੀ ਬਣੀ, ਇੱਕ ਕੈਲਾਸ਼ ਜੀ ਹੋਏ ਨੇ ਮਿਨਹਾਸ ਬਰਾਦਰੀ ਵਿੱਚੋਂ, ਅਤੇ ਰਾਜਾ ਹਰੀਚੰਦ ਜਸਵਾਲ ਦੇ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇਲਾਕਾ ਛੱਡ ਕੇ ਕੁਝ ਦੇਰ ਜਾ ਕੇ ਨੌਕਰੀ ਕੀਤੀ। ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਤੋਂ, ਸੇਵਾ ਭਾਵਨਾ ਤੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਤੋਂ ਉਹ ਇੰਨੇ ਤਰੁੱਠੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਉਪਜਾਊ ਇਲਾਕਾ ਵੀ ਦੇਤਾ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਉਹਨੇ ਵਚਨ ਕਰਤਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਇਲਾਕਾ ਦਿੱਤਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਕਮ ਤੇਰਾ ਚੱਲੂਗਾ, ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ। ਹੁਣ ਤੂੰ ਰਾਜ ਸਾਂਭ ਉੱਥੇ ਦਾ ਜਾ ਕੇ, ਜਿਵੇਂ ਰਾਜੇ ਰਾਜ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ, ਰਾਜਿਆਂ ਦੇ ਅਸੂਲ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਨਿਆਂ ਤੂੰ ਪਰਜਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ, ਧੱਕਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰਾਜੇ ਧੱਕੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਬਾਣੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਣ ਤਾਂ ਪਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਰਾਜੇ ਸੀਂ ਮੁਕੱਦਮ ਕੁੱਤੇ ਜਾਏ ਜਗਾਏਨ ਬੈਠੇ ਸੁੱਤੇ, ਚਾਕਰ ਨਹਿੰਦਾ ਪਾਏਨ ਘਾਓ ਰੱਤ ਪਿੱਤ ਕੁੱਤਿਓ ਚੱਟ ਜਾਓ। ਲਾਣ ਤਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਪੈ ਰਹੀਆਂ, ਕੇਵਲ ਇਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬਾਬਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਾਤੀ, ਨਹੀਂ, ਜੇ ਅੱਜ ਵੀ ਕੋਈ ਰਾਜਾ ਹੋ ਕੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਬਾਣੀ ਦੀਆਂ ਤੁਕਾਂ ਉੱਤੇ ਟੁੱਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਬਾਣੀ ਸਿਰਫ ਸਮਕਾਲੀ ਨਹੀਂ, ਬਾਣੀ ਸਰਬਕਾਲੀ ਹੈ, ਧਿਆਨ ਦਿਓ। ਸਿਰਫ ਸਮਕਾਲੀ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋ ਗਈ ਘਟਨਾ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਸਾਖੀ ਮਲਕ ਭਾਗੋ ਨਾਲ ਘਟੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਘਟ ਰਹੀ, ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਘਟ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪਰਾਇਆ ਹੱਕ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਮਲਕ ਭਾਗੋ ਦੀ ਬਿਰਤੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਹੱਕ ਪਰਾਇਆ ਨਾਨਕਾ ਉਸ ਸੂਆਰ ਉਸ ਗਾਏ, ਗੁਰ ਪੀਰ ਹਮਾ ਤਾਂ ਭਰੈ ਜਾ ਮੁਰਦਾਰ ਨਾ ਖਾਏ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਕੈਲਾਸ਼ ਜੀ ਸੀ, ਇਹ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਹਾਲਟਾ ਨਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੰਜ ਪੁੱਤ ਸੀ, ਭਾਈ ਜੱਤੀ, ਭਾਈ ਬੱਤੀ, ਭਾਈ ਕੱਤੀ, ਭਾਈ ਮੱਤੀ ਅਤੇ ਆਸ਼ੂ ਪਾਲ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਮੱਤੀ ਜੀ ਦਾ ਇੱਧਰੋਂ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਹੈ, ਵਿਆਹ ਕਾਰਜ ਹੈ, ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਬੀਬੀ ਸੰਪੂਰਨ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਇੱਧਰੋਂ ਬਾਬਰ ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕਰਤਾ, ਅਜੇ ਮਰਿਆਦਾ ਪੂਰੀ ਨਿਭੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕਾਰਜ ਅੱਧ ਵਿਚਾਲੇ ਸੀ। ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਆਈ ਭੱਜੀ ਭੱਜੀ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਹਾਕਮ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਅਤੇ ਹਾਕਮ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ? ਪਰਜਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ, ਪਰਜਾ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਸੁੱਖਾਂ ਦਾ ਸਾਂਝੀਵਾਲ ਹੋਣਾ, ਪਰਜਾ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਵਾਰਡ ਬਣ ਕੇ ਖੜ ਜਾਣਾ, ਇਹ ਹਾਕਮ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ, ਰਾਜਿਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨੇ ਇਲਾਕੇ 'ਤੇ ਹਾਕਮੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਉੱਧਰ ਦੇਖੋ ਉਹ ਬੱਚੀਆਂ ਨੂੰ ਨੋੜੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਗਾਵਾਂ 'ਤੇ ਕਹਿਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਹਿਰ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਵਕਤ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਮੱਤੀ ਜੀ ਉੱਠੇ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਜ ਸੀ ਨਾ ਉੱਥੇ ਅਧੂਰਾ, ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹਜੇ, ਜੇ ਜੀਵੈ ਪੱਤ ਲੱਥੀ ਜਾਏ ਸਭ ਹਰਾਮ ਜੇਤਾ ਕਿਸ਼ ਖਾਏ। ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਉੱਠੇ ਅਤੇ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਸੰਗੀਆਂ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਜੂਝਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੜ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅਤੇ ਸੀਸ ਇੱਕ ਪਾਸੇ। ਇਹ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੰਗ ਲੜੀ, ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਲੜੀ? ਇਹ ਧਰਮ ਦੀ ਜੰਗ ਹੈ। ਜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਵੇਖਣੀ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਸ਼ਹੀਦ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਹਰੇਕ ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹੀਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਨੋਟ ਕਰਿਓ, ਹਰੇਕ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਜੂਝਣ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹੀਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਹਰੇਕ ਲੜਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹੀਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਹਰੇਕ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਜੂਝਣ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹੀਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਜੰਗਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਪਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ। ਕਦੇ ਸਮਾਂ ਸੀ ਭਗਵਾਨ ਰਾਮ ਚੰਦਰ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਰਾਵਣ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜੰਗ ਹੋਈ। ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ ਜੀ? ਇਹ ਨਾਸਿਕ ਤੋਂ। ਪੂਰੀ ਕਿੱਥੇ ਹੋਈ? ਜਾ ਕੇ ਉਹਦੀ ਲੰਕਾ 'ਚ। ਨਾਸਿਕ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ, ਅੱਜ ਵੀ ਜਾਓ ਨਾ, ਭਾਰਤ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਨਾਸਿਕ। ਇੱਥੇ ਨੱਕ ਵੱਢਿਆ ਸੀ, ਸਰੂਪ ਨਖਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੱਕ ਵੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਇੱਥੋਂ ਵੱਢਿਆ ਸੀ।
ਉਹਦੇ ਨੱਕ ਤੋਂ ਇਹ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਨਾਸਕ। ਇੱਥੋਂ ਜੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਗਏ ਸੀਤਾ ਜੀ ਘਰ ਆ ਗਏ ਅਤੇ ਜੰਗ ਸਮਾਪਤ। ਬਸ ਇੰਨੀ ਕੁ ਕਹਾਣੀ ਹੈ। ਵਿੱਚ ਦੋ ਇਸਤਰੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਰੂਪਨਖ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸੀਤਾ ਜੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਘਰੇਲੂ ਝਗੜਾ ਹੈ, ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਕੁਛ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਦੂਸਰੀ ਜੰਗ ਹੈ ਦੁਆਬਰ ਦੀ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੋਈ ਸੀ। ਉਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਸੀ ਨਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਰਸ਼ੇਤਰ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕੌਰਵ ਨੇ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਾਂਡਵ ਨੇ। ਦੁਰਯੋਧਨ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਲ ਐਂ ਕਰ ਵੀ ਪੰਜ ਪਿੰਡ ਦੇ ਦੇ। ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਹੀ ਬੜੀ ਪਈ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਪੰਜ ਪਿੰਡ ਮੈਂ ਸੂਏ ਦੇ ਨੱਕੇ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਕੀ? ਉਹ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਬਾਣੀ 'ਚ ਨਾ, ਗਹਿਰੀ ਕਰਕੇ ਨੀਵ ਖਦਾਈ ਉੱਪਰ ਮੰਡਪ ਛਾਏ ਮਾਰ ਕੰਡੇ ਤੇ ਕੋ ਅਧਿਕਾਈ ਜਿਨ ਤ੍ਰਿਣ ਤਰ ਮੂੰਡ ਬੁਲਾਏ ਹਮਰੋ ਕਰਤਾ ਰਾਮ ਸਨੇਹੀ ਕਾਹੇ ਰੇ ਨਰ ਗਰਵ ਕਰਤ ਹਾਹੋ ਬਿਨ ਸਜਾਏ ਝੂਠੀ ਦੇਹੀ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੀ ਮੇਰੀ ਕੈਰੋਂ ਕਰਤੇ ਦੁਰਯੋਧਨ ਸੇ ਭਾਈ, ਦੁਰਯੋਧਨ ਸੇ ਭਾਈ। ਅਤੇ ਹੋਇਆ ਕੀ ਫਿਰ? ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਹ ਨੂੰ ਗਿਲਜਾਂ ਨੇ ਖਾਧਾ ਵੀ ਅਤੇ ਗਿਲਜਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਵੀ ਖਾਧਾ। ਦੋਵੇਂ ਪਾਠ ਨੇ ਸੰਪਰਦਾ ਦੇ, ਦੋਵੇਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਨੇ। ਦੇਹੀ ਗਿਰਜਨ ਖਾਈ ਅਤੇ ਦੇਹੀ ਗਿਰਜ ਨਾ ਖਾਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੱਕ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਦੁਰਯੋਧਨ ਸੀ ਇਹ ਬੱਜਰ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਉਹਨੂੰ ਖਾਧਾ ਵੀ, ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੀ ਖਾਧਾ, ਜੇਕਰ ਹੈ ਬਾਣੀ 'ਚ। ਆਹ ਲੜਾਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਹਰੇਕ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਜੂਝਣ ਵਾਲਾ ਸ਼ਹੀਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਹਰੇਕ ਮਰਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਫਿਰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰਾਂ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਗਿਆ, ਵਿਕਾਰਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਗਿਆ, ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਗਿਆ, ਲੋਭ ਲਾਲਚਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਗਿਆ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਦਰਜਾ ਤੁਸੀਂ ਹਰੇਕ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਪਵਿੱਤਰ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦ। ਜਣੇ ਖਾਣੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਜੋੜਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮਰ ਜਾਏ ਫਿਰ ਉਸ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਕਾਰਨ ਲੱਭੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕਾਰਨ ਕੀ ਸੀ ਪਿੱਛੇ? ਕਾਰਨ ਤੋਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਦਰਜਾ ਮਿਲਦਾ। ਮੌਤ ਤੋਂ ਦਰਜਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਨਹੀਂ। ਕਾਰਨ ਕੀ ਸੀ ਵਿੱਚ? ਕਿ ਆਪਣਾ ਨਿੱਜੀ ਸੀ ਕੋਈ ਜੋ ਦੂਜਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਸੀ? ਜੇ ਦੂਜਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਸੀ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਵਿੱਚ। ਕਿਉਂ? ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਬੰਦਾ ਸਰੀਰਾਂ 'ਚ ਜੁੜਿਆ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਕਦੇ ਵੀ ਉੱਚਾ ਨਹੀਂ ਉੱਠ ਸਕਦਾ, ਪਾਪ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਦੋ ਉਦਾਹਰਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰਮਤ ਵਿੱਚੋਂ, ਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ, ਅਤੇ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਦੀ ਰਚਨਾ। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? ਚਾਰੇ ਵੇਦ ਵਖਾਣ ਦਾ ਦੇਖ ਸਰੁਸਤੀ ਰੂਪ ਲਵਾਣਾ। ਕੌਣ ਹੈ ਜੀ ਇਹ? ਬ੍ਰਹਮਾ। ਬ੍ਰਹਮਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਦੀ ਪਦਵੀ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਗੁਰ ਈਸ਼ਰ, ਗੁਰ ਗੋਰਖ, ਬ੍ਰਹਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ, ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨੂੰ। ਅਤੇ ਹੋਇਆ ਕੀ? ਆਪਣੀ ਧੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਨਿਗਾਹ ਮੈਲੀ ਕਰ ਲਈ ਸੀ। ਇਹ ਉਹਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ ਜੀ ਬ੍ਰਹਮਾ ਦਾ। ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚਾਤਰਮੁਖੀ, ਚਾਤਰਮੁਖੀ ਐਵੇਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ। ਕਾਰਨ ਸੀ ਨਾ ਵਿੱਚ ਕੋਈ, ਜਿੱਧਰ ਜਿੱਧਰ ਉਸ ਉਹਦੀ ਬੇਟੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਧਰ ਉਧਰੋਂ ਆਪਣਾ ਮੂੰਹ ਲਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਬ੍ਰਹਮਾ। ਕਿਉਂ? ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਫਸਿਆ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਕਲੰਕ ਖੱਟ ਲਿਆ। ਦੂਸਰਾ ਇੰਦਰ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਬਾਣੀ 'ਚ। ਗੌਤਮ ਤਪਾ ਅਹਲਿਆ ਇਸਤਰੀ ਜਿਸ ਦੇਖ ਇੰਦਰ ਲੋਆਇਆ, ਸਹਿਸ ਸਰੀਰ ਜਿਹਨ ਭਾਗ ਹੋਏ ਤਾਂ ਮਨ ਪਛੋਤਾ। ਉਹ ਸਵਰਗਪੁਰੀ ਦਾ ਰਾਜਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਸਨਾਤਨ ਮਤ ਵਿੱਚ। 33 ਕਰੋੜ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤੇ ਦਾ ਵੀ ਵੱਡਾ ਹੈ ਉਹ, ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਹ ਵੀ ਸਰੀਰਾਂ ਦੇ ਰਸਾਂ ਕਸਾਂ 'ਚ ਫਸਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਕਲੰਕ ਖੱਟ ਗਿਆ। ਸਰਪਣੀ ਤੇ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਬਲੀਆ ਜਿਨ ਬ੍ਰਹਮਾ ਬਿਸ਼ਨ ਮਹਾਦੇਓ ਛਲੀਆ। ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਛਲ ਕੇ ਰੱਖਦੇ। ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਾ ਦਰਜਾ ਮਿਲਦਾ ਹੀ ਉਦੋਂ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਸਰੀਰ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਰਸਾਂ ਕਸਾਂ ਤੋਂ, ਵਿਕਾਰਾਂ ਤੋਂ, ਲੋਭ ਲਾਲਚ ਤੋਂ, ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਤੋਂ। ਬਸ ਉਹਦਾ ਸਮੁੱਚਾ ਜੀਵਨ ਦਰਖਤ ਵਰਗਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦਾ ਆਪਣਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੂਜਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦਾ। ਬਾਬਾ ਮੱਤੀ ਸਾਹਿਬ ਉੱਠੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਧਰਮ ਦਾ ਕਾਰਜ ਸੀ ਨਾ, ਹੁਣ ਧਰਮ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਧਰਮ ਦਾ ਮਤਲਬ ਨਿੱਜੀ ਨਹੀਂ, ਨਹੀਂ।
धर्म है आपसी सहोंद, आपसी मिलाप, आपसी एकता। एक दृष्टांत है समझने वास्ते, एक विद्यालय में कई विद्यार्थी पढ़ते सी, वक् वक् सब्जैक्ट उन्होंने पढ़ाए जाते सी, नाल धर्म की सिक्ख्या भी दी जा रही सी। सारे एग्जाम हो गए, बच्चों ने पूछा उस्ताद जी भी धर्म का पेपर तुसी लिया नहीं? वो कहिंदे कोई नहीं लै लांगे। अज उन्हें बच्चों कहा बच्चे आपको अपने घर जाओ, तो बच्चे जा रहे हैं, छुट्टी हुई है तो भजे जा रहे हैं बड़े खुश। तो रास्ते की है, रोड़े खिड़े ने, कंकर खिड़े ने, कंडे विछे ने, तो सारे बच्चे कहने भी आए करो बचा के लंघे हो, इतने कंडे ने, कंकर ने, रोड़े ने, सारे लंघ गए पर एक बह गया। वो कहना मैं नहीं जाना। तू क्यों नहीं जाना? कहना चुगने ने रास्ते च, रोड़े नहीं रहन देने, कंडे भी चुगने ने, कंकर भी चुगने। वो जिहड़े खड़े सी हसदे ने, उते हस रहे ने, उते कहिंदे तू पागल तां नहीं हो गया, चल घर, आप घर चलते हैं, कोई होर आ जाऊगा। पिछू उस्ताद की आवाज आई, कहिंदा रुको अज सारे फेल ते एक पास, अज सारे फेल एक पास। कहिंदे जी काजू, कहिंदे धर्म चो रोज ही पढ़ाउंदा सी तुहानू, धर्म का सबजैक्ट पढ़ाउंदा सी पर अज प्रैक्टिकल होया। धर्म किनू कहिंदे ने? धर्म हुंदा दूजियां दे रस्तियां चो रोड़े चुगने ना कि बछाउणे, दूजियां दे रस्तियां चो कंडे चुगने ना कि खलारने, ये धर्म है। तां उस अमर शहीद दी शहीदी किहदे वास्ते है? दूजियां वास्ते है, अपना नहीं है उत्थे कोई। आ बेनतियां करके मैं समाप्ति करनी है। उठे हो ना, इस कर बैठे रहो। शहीद मर के भी नहीं मरदा, शहीद मर के भी नहीं मरदा। एक वो लोग ने जिहड़े ज्यौंदे ही मरे हुए ने, फर्क है ना, आपो अपने जीवन ज्यौण दा तरीका है। एक ज्यौंदे ही मरे हुए ने, एक वो भी ने जिहड़े मर के भी ज्यौंदे ने। जिहड़े शहीद ने ये अमर रूहां ने। वाहिगुरु जी दे घर विचों इन्हां नूं शहीदी जामा मिलदा है, जिथे मर्जी आजा ये प्रगट हो जाण ते जिथे मर्जी गुप्त हो जाण, इन्हां वास्ते कोई वड्डी गल नहीं। मुहम्मद सर इकबाल फारसी का एक बहुत वड्डा विद्वान होया, वो कहिंदा भी शहीद हुंदा है सूरज वर्गा। इस दुनिया में अहले ईमान खुर्शीद होते हैं, खुर्शीद कहिंदे ने सूरज नूं फारसी विच। कहिंदा इस दुनिया विच जिहड़ा शहीद है वह सूरज वर्गा हुंदा है। इधरों निकले उधर डूबे, उधर डूबे इधर निकले। जिहड़ा सूरज है हुण किसी देश में सूरज चढ़ रहा है तो कितने छिप रहा, कितने छिप रहा है कितने चढ़ रहा है। इधरों निकले उधर डूबे, उधर डूबे इधर निकले, मतलब आजाद हस्ती है। जो मर्जी वह गुप्त हो जाए, जो मर्जी प्रगट हो जाए। एक विद्वान हो रहा है, वह कहना शहीद हुंदा नौ अंक वर्गा। नौ दा हिंद सन, कहोरे गति शहीद की, नौ अंक के साथ जितनी वारी जरब दियो, नौ के नौ रह जात। जरब के दो अर्थ ने, किसी चीज दे टुकड़े टुकड़े कर देना, विचालों चीर देना, इनू भी जरब कहते हैं। दूसरा हुंदा गुणा करना। हुण जिहड़ा नौ दा अंक है, तुसी एक नाल गुणा करो तो बराबर किन्ना बचदा है? नौ, नौ बच गया ना, तो दो दे नाल गुणा कर लो, नौ दूनी अठारह, एक ते अठ नूं प्लस कर लो, किन्ना बच गया जी? नौ, नौ तिया सताई, बोलो अंक, तुसी मैथ पढ़िया होया सारे, नौ तिया सताई, तो दो ते सत्त प्लस करो तो किन्ना बच गया? नौ, नौ चौका छत्ती। वो कहिंदा भी शहीद हुंदा नौ अंक वर्गा, चाहे उहदे टुकड़े टुकड़े कर दो, चाहे उहदी खोपड़ी तार दो, चाहे उन्होंने भाई मती दास की तरह बचा लो, चीर दो। ये थोड़े भुलेखे ने भी असी चीरता, भाई मती दास चीरिया नहीं, वो तो अज भी है। भाई तारू सिंह जी अज भी है, बाबा बंदा सिंह बहादुर अज भी है, धन बाबा जोरावर सिंह, धन बाबा फतेह सिंह अज भी ने। हर रोज याद कर दे उन्होंने, वो तो नौ दे अंक वर्ग है। वह जिन्ना मर्जी तुसी उन्होंने टुकड़े टुकड़े कर दियो, खंडा दियो, नहीं उन्होंने तुसी खत्म नहीं कर सकते। फिर अगे एक विद्वान कहता है भी जिहड़ा शहीद हुंदा है वो अमृत वर्गा हुंदा है।
शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। हयात अमृत नूं कहिंदे ने। अमृत वो ताकत जो तुहानूं जीवन दिंदी है, मृत्यु तो रहत करदी है। जद डुलदा खून शहीदां दा तकदीर बदलदी कौमां दी, क्योंकि वो जिहड़ा शहीद दा खून है ना उहदे विच सच है, उहदे विच भगती है, उहदे विच अणख है। कई कराने संसार च उहने जिन्हां दे खून च गदारी है अज तक चलदी आ रही है। पहलां ती गदार ने, खून जहर वाली हुई वह गदारी, पहलां भी गदारियां कीतियां ते अज भी गदारियां कर रहे ने। एक वो लोग ने जिन्हां दे खून दे विच सच हुंदा है। सच आही गल कही सी ना गुरु तेग बहादुर महाराज ने, जदों मुखी मुखी पंडित आए आनंदपुर साहब की धरती ते, उन्होंने अपना हुड़िया बनाया, पातशाह जी साढ़े जनेऊ लथ रहे ने, मंदिर बंद हो रहे ने, मंदिर ढह रहे ने, बड़ा कुछ हो रहा साढ़े नाल, कृपा करो। आटे की गां उन्होंने बना के थाल च रखी, मूँह दे विच घा पा लिया ते विच जनेऊ रख लिया। सच्चे पातशाह जी दे कोल आए, महाराज ने वेख्या बाल गोविंद राय 9 साल दे सी, पिता जी अज गुरु के दरबार विच अज आ की हो रहा? कहिंदे इन्हां दा धर्म खातरे विच है। पुछदे ने फिर खातरा टलू किवें? गुरु तेग बहादुर महाराज ने एक बात कही सी, फिर उत्थे कहिंदे खून दी लोड़ है, इन्हां दी कौम नूं खून चाड़ना है। हुण खून जिवें किसी मरीज दे विचों खून घट जाए ना, डॉक्टर कहिंदे हुण खून चाढ़ना पैणा, जिहनूं खड़ा करना तुरदा फिरदा करना इहनूं खून देना पैणा। पातशाह जी कहिंदे कौम नूं खून दी लोड़ है। कहिंदे जी किहड़े खून दी? गुरु तेग बहादुर महाराज कहिंदे ओह खून जिस दी एक एक बूंद विच सच होवे, एक एक खून दी बूंद विच भगती होवे, बंदगी होवे, अणख होवे। फिर वह वक्त गुरु गोबिंद सिंह महाराज ने कहा सी, ये खून तुहाडे च है, ये खून तुहाडे च है। जब बालक थे तब बालक दियो, जो खुद बच्चे सी पिता तोर दिता, जिहदी गोद विच खेडना सी ना उहनूं कहिंदे तुसी जाओ, तुसी जाओ। जब बालक थे तब पालक दियो, जब पालक थे तब बालक दियो। जिस दिन पिता बने उदों बच्चे लेखे लाते, उदों साहबजादे लेखे लाते, उहनां दीआं कुरबानियां होईआं, उहनां दीआं शहीदियां होईआं। पातशाह कहिंदे ओह खून ते आही गल फिर उत्थे महाराज ने भाई जैते नूं कही सी, जैतिया सीस चक्कण है धड़वी, सीस चुकना है पर धड़ना चुकी। पातशाह जी क्यों? कहिंदे धड़ दे विच जिन्ना खून है ये दिल्ली की हिक ते डुलना चाहिए, इत्थे डुले, ज्यों ज्यों खून डुलूगा तो औरंगजेब की आत्मा कंबूगी। और महाराज ने उदों कहा सी, कहिंदे खून डोल के अज मैं ये खजाना जमा कराता। खजाना हरेक चीज़ का खजाना है, पर जेडे खजाने साढ़े कोल ने दुनिया के किसी धर्म कोल नहीं। ध्यान दिओ, बंदा खजानिया करके अमीर होंदा है ना जी, साढ़े कोल बड़े खजा, साढ़े देश में कोले दीआं खानां ने जी, साढ़े देश में तेल बड़ा है जी, साढ़े देश में सोने दीआं खानां ने, साडा देश बड़ा अमीर है। जे कौमां जे देश खजानिया करके अमीर होंदे ने, फिर साडी कौम वर्गे साडा धर्म वर्गा कोई दुनिया च धर्म नहीं। क्यों? साडे कोल है शब्द का खजाना, बाणी का खजाना, गुरु साहबाना की बाणी, भगत साहबाना की बाणी, भट्ट साहबाना की बाणी, गुरसिखा की बाणी, धन साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज के विच दर्ज है। तो पंजवें पातशाह का वचन है, प्यू दादे का खोल डिठा, खजाना ता मेरा मन पया नदाना। लभो इस तरह का धर्म जिन्हां ने ओ भगतां नूं उच्चा चक्या होवे, जिन्हां नूं ओ वक्त दीआं हकूमतां अपने पैरां तों हेठां रखदीआं सी। अज भगत रविदास साहब जी का दिहाड़ा है, ऐसी लाल तुझवे न कौण करै, अज उहनां दे पावन सीस दे उपर चंदोआ है, उन्हां दी बाणी नूं गुरु का दर्जा प्राप्त है। भगत रविदास साहब जी के 40 शब्द 16 रागां विच बाणी गुरु, गुरु है बाणी, विच बाणी अमृत सारी, साढ़े कोल खजाना है,
फिर साढ़े को गुरु के लंगर का भी खजाना है। ये कौम है इन्हें लंगर च प्रशादे छकाए, दाल सब्जियां, दुध छकया, चाह छकई, पर जो दुनिया को कदे आक्सीजन की लड़ पै गई, दिल्ली की धरती में आक्सीजन के लंगर लाते करोना काल में, यो कौम है। साढ़े को शब्द का खजाना, वो लंगर का खजाना, तो साढ़े को शहीदियों का खजाना, शहीदा का भी खजाना साढ़े को। गुरु तेग बहादुर महाराज ने कहा सी, मेरी सर फरोसी का हाशर की नहीं होना। सर फरोसी होंगी है सीस लहा देना, मैं सीस लहा लगे हाँ, दिल्ली की हिक से खून डोलन लगे हाँ। औरंगजेब एक गल ध्यान ला के सुन ली, मेरी मेरी सर फरोसी का हाशर की नहीं होना, वो मौत का व्यापारी बन के ते तो जी नहीं होना, मैं इतना खून बहावगा कि ते तो पी नहीं होना। आ खजाना जमा कराता अपनी कौम नू, करता मैं त्यार वर त्यार, इस खून तो सेहत लैके मेरी उम्मत मेरे गुरसिख जदों कदों भी लोड़ पएगी वो अपना खून बहाएंगे। ते अज तक बहिंदा आ रहा है। वो विद्वान कहिंदा है शहीद की मौत अमृत के बराबर होती है। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, हयात तो हयात वो मौत भी हयात है। तो एक विद्वान कहता है भी जिहड़ा शहीद हुंदा है वो कहता सोने के भांडे वर्गा हुंदा है, सोने का भांडा। कहता कंचन घट अर सुगड़ नर, टुटत जुटत कई बार। सोने का जिहड़ा घड़ा हुंदा है, ते एक सूझवान विद्वान वो कहिंदा भी पता नहीं वह जिंदगी विच किन्नी क वार टुटदे ने ते किन्नी क वार बनदे ने। किसे च भी कोई स्किल होवे आपां जदों उहदी मेहनत वेखदे आ उहदी बैकग्राउंड नहीं वेखदे, बंदा कदों तो चलिया कित्थों कित्थों मेहनत करके आया। वो कहिंदा कंचन घट अर सुगड़ नर, टुटत जुटत कई बार। फिर कहिंदा जिहड़ा कुम्हार है उहदे कोल है मिट्टी का घड़ा, एक है सोने का घड़ा, मिट्टी का घड़ा भी टुटदा है पर मुड़ के नहीं जुड़दा, मुड़ के नहीं बनता, पर जो सोने का घड़ा टुट जाए वो मुड़ के बन भी जाता है और उहदे मुल विच कोई फर्क नहीं पैंदा, मुल उहदा उही रहिंदा। हाँ आउण वाले समें विच उहदा मुल वध जाता है, सोने के घड़े का कदे मुल घटदा नहीं। इस तरह जिहड़ा शहीद है ना, यह तो सानू लगता है भी बाबा मती जी का धाड़ एक पासे सीस एक पासे, वह कितने नहीं गए, शहीद अमर होंदे ने वह अज भी ने, वह रब दे घर विच प्रवान ने, उन्हां दीआं कथा कहानियां संसार तो विलखण ने। हर के सेवक से हर पाए, तिनकी कथा निरारी दे, आप है ना जाब है ना कबहू मरते, पार ब्रह्म संगारी रे। उहदा परमात्मा दे अंग संग ने, जन्म मरन दोहु मैं नाहीं, जन पर उपकारी आए, जी दान दे भगती लाहिन हर स्यों लैन मिलाए। और जिन्हां दी आपां जात विच जुड़े हाँ उहनां दे जीवन विच जिथों मैं विचार लैके चलिया सी, आपां अपना जीवन जरूर वेखना है, किवें वेखना है। एक दृष्टांत देना अखीरला थोड़ा जिहा हलूणा आ जाए सारिआं नूं। बुद्ध जातक गथावां दी एक पोथी है, उहदे विच छोटियां छोटियां गथावां ने, ते जिहड़ी भी गाथा पढ़ोगे हरेक बंदे नूं हलूण दी है। कहिंदे एक वारी ना एक राजे दे कोल हाथी सी, उह मन्नदा सी भी इह हाथी बड़ा भागां वाला हुंदा, कई वारी बंदे दा ख्याल भी जिहड़ी भी जंग च मैं इहनूं लै के गया बस इहने मैनूं फतेह दवाई है। वह जी हाथी हो गया बजुर्ग बुढ़ा हो गया, तो हथवाण दी उहने ड्यूटी लाती, कहिंदा भी हर तरह करके भी इहदी तूं सेवा च हाजिर रहना है, इहदे करके मैं बड़ियां जंगां जित्तियां। जदों भी नगारे च चोट पैंदी सी बस इह भजदा सी अगे, जिहड़ा भी अगे आउंदा सी इह लताड़ जांदा सी। तां उह हाथी जदों बुढ़ा हो गया, एक दिन हथवाण उहनूं लै गया सरोवर च भी इहदा मैं इहनूं नहा के लियावां, ते दल दल सी उत्थे चिक्कड़ च हाथी फस गया। ज्यों ज्यों जोर लावे हथवान त्यों त्यों बिच नूं धसदा जावे, जाके राजे नूं कहिंदा, कहिंदा राजन गुस्ताखी मुआफ,
पहले ही मैं खेमा मंगता तेरे तो कि जिहड़ा हाथी सी ना दल दल विच फस गया। कहिंदे जी राजे दी अखां च पानी आ गया, रोण लग गया। वो कहिंदा हुण की बनूगा, उहदे नाल मेरा बड़ा त्यो है, किवें बाहर निकलूगा। बड़े उपचार कीते पर ना पता ना लगे। फिर नगार जी आया, वो कहिंदा जी मेरे कोल इलाज है, तेरे कोल की इलाज है? कहिंदा मैनूं लै के तां चलो ना। उहने नगारा चुकिया ते ले जाके सरोवर के किनारे ते रखता। ज्यों ही उन्हें डग्गा लाया नगारे ते, हाथी नूं पुराने दिन याद आ गए। हाथी नूं बोलो जी, उही जो जांदा सी जंग जो विच चूड़ीदा सी, उही दिन याद। उन्हें इक्को वक्त इहो जिहा जोर मारिया, हाथी दल दल विचों। बस आपां नूं भी अपने पुराने दिन याद करने पैणगे। 18वीं सदी का इतिहास पढ़ लो, 19वीं सदी का इतिहास पढ़ लो, 17वीं सदी का इतिहास पढ़ लो, वो साढ़े पुराने दिन ने, वो साढ़े पुराने दिन ने। साढ़े इतिहास नूं जाणदा जग सारा, खून नाल इतिहास असा रंग दिता। कटिया जावे ना कौम दा अंग, कोई कटवा अपना अंग अंग दिता। शहीद भाई मनी सिंह जी, मास गए जबूरां दे नाल नोचे, बाबा बंदा सिंह बहादुर। वो निक्के बच्चियां नूं नेजियां ते टंग दिता मीर मन्नू दी जेल। साढ़े वड्डे वडेरियां खालसा जी सानू दस जिउण दा ढंग दिता कि जिउणा किवें है ते मरना किवें है। ये दो चीज़ां साढ़े पुरखियां ने सानू समझाइयां ने। दुनिया नित मरदी, दुनिया नित मरदी, हर रोज इत्थे दुनिया मरदी जा रही है ते मुड़ के वह पैदा नहीं होंदे। फिर कहिंदे असी नित जम्मदे, असी मर के भी पैदा हो रहे हां, सानू कोई खत्म नहीं कर सकता। कहिंदे लगे बोहड़ दे दरखत नूं जिवें पत्ते, नवें आ जाण पिछले सुकदे नहीं। लगन शहीदां दी याद विच सदा मेले, वह लोक पापियां दी कबर ते थुकदे नहीं। गोलियां तू भी जे गिण के ना मारे, लाशां असीं भी गिण के चुकदे। सो ये जोड़ मेलियां दा आही कारण है भी उहनां दे जीवन च असीं अपना जीवन वेखना। वह कित्थे खड़े सी, असीं कित्थे खड़े हाँ। वह सीस लहा गए अपना, सीस दी कुरबानी दे गए, अपना आप मिटा गए। तो आप लोग हाँ भी एक घंटा भी रब की याद च नहीं, अद्धा घंटा भी उसकी याद च नहीं, एक आपा भी हाँ। सो जरूर वाचना है अपने आप को। जोड़ मेलियां का कारण ही यह है, क्योंकि प्रशादा पानी तो आप घर ही छक दे रोज। एक कारण यह है भी असी अपने आप को तोलना होंगे कंडे पर भी, जिन्ह की याद मना रहे हैं वह किहो जे सी ते असी किहो जे हां। आओ आ धारणा पढ़ के आप समाप्ति वाल आने। जो पहला आप शब्द पढ़े आ उही शब्द पढ़ांगे। सारिया संगतां ने साथ देना जी। पर उपकारी आए जन, पर उपकारी आए, पर उपकारी आए जन, पर उपकारी आए, पर उपकारी। आजे परे उपकारी आए जन, परे उपकारी आए, परे उपकारी आए जन, परे उपकारी आए। जन्म मरण दो मैं नाही, जन्म मरण दो मैं नाही, हाजी जियो दान दे भगती लाइन, जियो दान दे भगती लाइन,
भगत रविदास साहब जी तिना दे प्रकाश दिहाड़े दियां समूह संगतां नूं लख लख वधाईयां होवन। विशेष बेनती सारी संगत ध्यान ला के सुनियो, 17, 18, 19 फरवरी अगले वीक तो अगला वीक भगत रविदास साहब जी दे प्रकाश दिहाड़े हर साल की तरह इस साल भी समूह संगतां वल्लों वड्डे पद्धर ते मनाए जाणगे 17, 18, 19 फरवरी, क्योंकि अगले ऐतवार को साहबजादा धन बाबा अजीत सिंह जी बड़े साहबजादे तिना का आगमन दिहाड़ा है, वह भी दिहाड़ा आप गुरु घर के मना ता करके भगत जी के जोड़े दिहाड़े ने वह आप 17, 18, 19 फरवरी को सांझे रूप में बड़े पद्धर से हर साल की तरह ये दिहाड़े मनाने ने। विचार करद हुई भुल समूह संगत गुरु महाराज बख्शन योग बख्श लैना। सो आओ हम गुरु घर के प्रबंध के मुख्य सेवादार सरदार त्रिलोचन सिंह जी कुछ मिनटों वास्ते